हाँ जी सत श्रीकाल सारिआं नूं, स्वागत है तुहाडा अपने एक नवें ब्लॉग च। अज का ब्लॉग सब तो पहला मैं तुहानूं दस दिंदा की है। अज का ब्लॉग हैगा चक्री का ब्लॉग। अज चक्री का वर्त रखे मम्मी ने मेरे लिए, क्योंकि इसलिए मैनूं बहुत वधिया लग रहा। वैसे पहली बार नहीं रखा, हर साल ही रखते हैं, पर ब्लॉग पहली बार बन रहा चक्री के वर्त का, तो मैं फीलिंग दस रहा भी मैनूं बहुत वधिया लगता अज दिन। मम्मी तो पुछदे आ जाओ भी थोनू किन्नी क भुख लग रही है। मुहावरे नहीं पढ़ते होंगे, मेरी आंख का तारा है तू, चंदा है तू, मेरा सोना है तू, तारा होंगे ना, करके फिर तारे नूं देख के बोलदे ना। अच्छा ते हुण आपां तारे नूं देख के ही रखे जांदा, रखे भी तारे नूं देख के जांदा। सवेरे तारा दिखदा आपां नूं? हां दिख रहे थे सवेरे। किन्ने बजे उठे थे? 4 बजे। 4 बजे तारा दिखदा प्रीत? 6 बजे तक होंदा तारा ना। अज पता लग गया। ते मैं की पुछण लग्गा सी, की पुछण लग्गा सी, हां टाइम किन्ना हो रहा है? कमेंट करे मम्मी कैसे लग रहे ने सारे, ठीक है? चलो मम्मी मत्था टेकिए हुण, चलो पर्दे कैमरे वाले भाई साडी फोटो करी। हां जी होगी होगी। चलो स्क्रीनशॉट है मतलब वजूगा। हां जी हां हमने पहले भी एक ब्लॉग करी, ब्लॉग ची कर लेंगे ना, कोई नहीं। जय खा लो। चलो मैं खा ला, ठीक है जी, मिलते हैं। आपा हुन आपा दुखनिवारण साहब भी जाके आना, ते आपा थोड़े टाइम तक ही मिलते हैं। नो तो आपा बंड के खावांगे। हां ठीक है। चलो मिलते हैं जी। जोते हां जी। ए कॉलिन है, मैं कल प्रीत ते मम्मी ने देखा सीगा साफ कर दी नु, मैंने साफ नहीं करना आंदा, पर फिर भी आई एम ट्राइंग कि मैं तो साफ हो जाए। मैं घर के शीशे चमका दे मम्मी ते प्रीत ने, गड्डे आई मैं चमका दा। उपर तो नहीं किया, उपर भी किया, मिट्टी लगी हुई उपर का, रगड़ा जाऊगा जी। मैं करता हाँ जी, करता है साफ आपा फिलहाल, कॉलेज में रख देने आंदे हुए रख दें अंदर। हूँ असं चलें दुखनिवारण साहब मत्था टेकन, प्रीत भी रेडी हो चुकी है।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੋਣੀ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਟ ਦੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਤੇ ਗੱਡੀ ਸਵੇਰ ਦੀ ਸਟਾਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਘਟਾਣੀ ਪਊਗੀ ਚਲੋ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਲੋ ਜੀ ਚੱਲ ਚੁੱਕੇ ਆ ਆਪਾਂ ਚੱਲਣ ਨੂੰ ਬੰਬ ਆ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੱਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਐਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਯੂ ਹੈਵ ਚੱਲ ਚੱਲ ਜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੀਤ ਸਲਾਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੈਸੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਵਲੌਗ ਜਾਣ ਦੀ ਪਰ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆ ਮੈਂ ਜੋ ਤਾਂ ਫੋਨ ਫੜ ਲੈਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਈਵ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਫੋਨ ਚਲਾਉਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੈਗਾ ਤੇ ਵੈਸੇ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵਲੌਗ ਜਾਣ ਦੀ ਪਰ ਫਿਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ ਵਲੌਗ ਚ ਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਲਿਆ ਵਲੌਗ ਚ ਖਾਂਦੇ ਹੋਏ ਖਾਊਂਗੀ ਇਹਦੀ ਫੇਰ ਇਹਦੀ ਫੇਵਰੇਟ ਨਮਕੀਨ ਹੈ ਇਹ ਘਰੇ ਪਈ ਸੀ ਚੱਕ ਕੇ ਗੱਡੀ ਚ ਰੱਖ ਲਈ ਕਹਿੰਦੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਖਾਵਾਂਗੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਨੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋਏ ਆਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਨਾ ਆਉਣਾ ਥੋੜੀ ਛੇਤੀ ਮਤਲਬ ਚਲਾਉਣੀ ਥੋੜੀ ਛੇਤੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਗੱਡੀ ਕਿਉਂਕਿ 6 ਵਜੇ ਆਪਣਾ ਵਲੌਗ ਪੈਣਾ ਹੈ ਔਰ ਵਲੌਗ ਦਾ ਹਾਲੇ ਕੁਛ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਐਡੀਟਿੰਗ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪਰ ਥੰਬਨੇਲ ਟਾਈਟਲ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸਭ ਕੁਛ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰੀਤੀ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਗਰਕਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਅੱਗੇ ਕਥਾ ਆਉਣੀ ਪਾਪੀ ਦੀ ਚਿਤਾ ਪੜਨ ਦੀ ਬਸ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੋ ਸੁਖ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਧਿਆਨ ਕਰ ਦਿਓ ਮੇਰੀ ਇਹ ਫਰਿਆਦ ਸਮਝ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੀ ਬੁੱਝਦੇ ਹੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਠਾ ਦੇ ਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਉਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਬਸ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੱਡੇ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਠਾ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁਖ ਦੇਸ਼ ਦਿਓ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਲਿਆ ਜੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਦਾ ਟੀਂਡੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਲਿਆ ਜੀ ਆਪਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਹੈਗਾ ਲੈਫਟ ਤੇ ਸਰਹੰਦ ਰੋਡ ਤੇ ਰਾਈਟ ਨੂੰ ਹੈਗਾ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਪਟਿਆਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਠੀਕ ਆ ਜੀ ਨਿਕਲ ਗਏ ਹਾਂ ਬਸ ਤੇ ਹੁਣ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਛੇਤੀ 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 ਜਾ ਕੇ ਥੰਬਨੇਲ ਬਣਾ ਦਈਏ ਫਿਰ ਵਲੌਗ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਈਏ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਿਜ਼ੀ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਅੱਜ ਲੇਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਊਂਗਾ 5:08 ਹੋ ਗਏ ਵੈਸੇ 2 ਮਿੰਟ ਪਿੱਛੇ ਆਏ 10 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਕਰਤਾ ਉਦਘਾਟਨ ਨਮਕੀਨ ਦਾ ਚਲੋ ਹੁਣ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਸਤੇ 'ਚ ਕੀ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਕਰਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਰ ਹੋਵੋਗੇ ਘਰੇ ਜਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤੀ ਫਿਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵਲੌਗ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਮੰਮੀ ਨੇ ਵਰਤ ਖੋਲਿਆ 6:30 ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਸੀਗਾ 7-8 ਵਜੇ ਨਿਕਲਦਾ ਪਰ ਕੱਲ੍ਹ 6:30 ਵਜੇ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਸ਼ਾਇਦ 6:30-7 ਵਜੇ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਸੀ ਮਤਲਬ ਅੱਗੇ ਨਾਲ 6:30 ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਫਿਰ ਉਰੇ ਤੱਕ ਸਨੋਰੀ ਅੱਡਾ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਉਰੇ ਇੱਕ ਸਨੋਰੀ ਅੱਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਂਗੂ ਆ ਅਤੇ ਦੂਰ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੈਂਕ ਦੇ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਰਾਈਟ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੈਂਕ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਮੈਨੂੰ ਗੱਡੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਮੀਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਫਿਲਮ ਜੀ ਲਵਾਉਣੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ 'ਤੇ ਬਲੈਕ ਕਰਾਉਣਾ ਪਿਛਲਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਐਕਚੁਲੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਛੋਟਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਨਾ ਛੋਟਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਉਹ ਲਵਾਉਣਾ ਉਹ ਕਰਾਉਣਾ ਬਲੈਕ ਉਹ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਜੈੱਟ ਬਲੈਕ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਚਲਾਨ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ
वैसे भी डेंजरस है थोड़ा जा, नाले अपने वास्ते नाले सुरक्षा थोड़ी जी खराब हो जाती है। हुण चले आ बैंक, बैंक के अंदर जिवें तुहानू पता शूट नहीं कर सकते, लिखा हुंदा उन्होंने तां कानू करना जो रूल बने हुए ने कानू तोड़ने ने, तां मैं तुहानू बैंक के अंदर जाके बाहर आके फिर दसूंगा। वैसे मेरा अकाउंट बंद कराना पिया सी ओह वाला, ते फिर हुण दोबारा नवा खुलवाया। आह साडा आ गया देवा कलोनी, ठीक है। ये तो अगे हैगा सनोरी अड्डा, उस तो बाद हैगी मार्केट। चलो हुण आपां हुण थोड़े टाइम तक गल करते हैं। तो रहा जी बैंक सामने, इसी बैंक जाना आप सनोरी अड्डा SBI ब्रांच। चलो अंदर जाके फिर गल करते हैं। अकाउंट अपना खुल गया जी, तो चलो घर में चलते हैं। अज कुछ इन्ना खास काम नहीं सीगा, पर फिर भी टाइम लग गया। कापी लेनी सी बस, फिर भी टाइम लग गया। सरकारी कमां टाइम लग ही जाता है। तो जिम्मे मैं तुम्हें दिखा रहा ना भी गड्डी का कुछ कराना है, जिमें जो आह शीशा इनू ब्लैक कराना है, अंदरों दिखा करेगा बाहरों घट दिखा करेगा दोनों पासे, बाकी आप कुछ नहीं कराना। पहला सलाह सी भी घरे जाया जाए, उस तो बाद प्रधान ध्यान नड़की हो गया। पहला सलाह से भी घर जाया जाए, उस तो बाद जो भी आप शीशे काले कराने ने दो छोटे छोटे पिछले वो कराया जाए। पर फिर मैंने रस्ते दुकान दिख गई एक जितों मैं पुराना एक बार मेरे को पल्सर हों उतों बनवाया से, मैं मतलब टेपिंग कराई सी, तो उतों फिर मैं करा ली। हूँ मैं थोड़ा फाइनल जी गड्डी लुक आ रही है वो थोड़ा दिखाऊंगा घर पहुँच के, सामने घर ही है बस अपना मोड़ मुड़ के थोड़ा पूरी लुक दिखाऊंगा गड्डी की किमें लग रही है उस तो बाद। पर वो सीगा फिलहाल गड्डी गंदी है फिलहाल, तो नहीं दिखनी इन चज न, पर फिर भी तुम अंदाजा ला सकते हो भी जब गड्डी साफ होगी उदों किमें लिशकारियाँ मरूगी, ठीक है। चलो आप घर के बाहर आ चुके हैं, लगभग आ ही चुके हैं, फिर थोड़ा हूँ गड्डी खड़ा के बाहर ही खड़ा के एक और लुक दिखाने। हाँ देखो तुसी लुक देख सकते हो, पहला ये अंदर पा आर पार दिखता सीगा पर हुण दिखना बंद हो गया, तो कुछ एवें दी लुक है साइड तो उतले पास दिखा देना हूँ मैं कि मम्मी ने ना सारा घर धो के गिला गिला करता एवें लगे। ये देखो क्लोज तो देख सकते हो एनी एनी लगी है, एनी एनी बाकी दूरों तो घंट ही लगता हूँ। बस हूँ एक दो चीज़ा रह गई, वो थोड़ा फाइनल करके दिखावे गड्डी की भी की रह गया। गड्डी बाहर ही लगू मम्मी कहते क्योंकि बाजार जाके आना, तो गड्डी हम थोड़ी जी सैड करके ला देने गब्बे खड़े सड़क के। चलो सैड कर दिए आ कंध ला दिए गड्डी। चलो गाइस हुण असी बाजार जान लगे हाँ, अज थोड़ी गर्मी फील हो रही है मैनू परसनली, मैनू राती भी गर्मी लगी पर अज थोड़ी धुप कैड़ी है तो गर्मी लग रही है। तो चलो हुण आपां हुण मिलते हैं अगले ब्लॉग च। जिसने ब्लॉग अभी तक वधिया लग्या तां लाइक कमेंट शब लाए। मैं गेट खोलिया सवेर सामने घंटे में देख रही। चलो जिसने ब्लॉग वधिया लग्या तां लाइक कमेंट शेयर सब कुछ कर दिओ, तो चैनल में भी सबसक्राइब कर लियो। तो मिलते हैं थोड़ा कल ब्लॉग च। मैनू पता ब्लॉग थोड़ा छोटा सी पर बिजी आने जा रहे हैं, सूँ ब्लॉग बनाने तक का टाइम नहीं मिल रहा, तो माफ़ कर दौ छेती छेती। आप ही मैं दसूँगा नहीं भी कदों, पर दो ट्रिप आने कट्ठे 15-15 20 दिन का गैप आऊगा, एक इधर सैड न और एक इधर सैड न, गैस कर लो किधर किधर के होने वाले ने, बिल्कुल ऑपोजिट ट्रिप ने। एक जे सोचो भी एक इधर सज्जे पास एक खब्बे पास एवें। चलो तुम गैस करो तक। चलो मिलते हैं थोड़ा कल वाले ब्लॉग से, कमेंट्स से गैस करो सारे, ठीक है। लव यू।